बात है तब की जब हम भोपाल का एयर शो देखने जा रहे होते हैं, लेकिन हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाता है जो हमने कभी सोचा भी नहीं था। अब जैसा कि तुम्हें पता ही होगा कि ये शो आज से 8 दिन पहले भोपाल में कंडक्ट किया गया था, तो बस यही देखने के लिए मैं भैया और उनके दोस्त घर से निकले ही थे कि हमें ये देखने को मिल जाता है कि बहुत सारे लोग आगे जाने की जगह उल्टे आ रहे होते हैं। और सच बताऊं तो यार रीजन जानने के बाद हमारे भी खड़े हो जाते हैं। हाँ मेरा मतलब मैं रोंगटे की बात कर रहा हूँ। वैसे अब घंटों एक ही जगह इंतजार करने के बाद हमें एयर शो तो नहीं, लेकिन हाँ विभिन्न प्रकार की चीजें देखने को मिल जाती हैं। और हाँ अब चिंता की बात तो है नहीं, क्योंकि हम इस दिन एक और जगह गए थे जो कि मैं आपको आगे वाले ब्लॉग में बताऊंगा।